क्या आप जानते हैं कि खर्राटे सिर्फ नींद की गड़बड़ी नहीं बल्कि एक छुपी हुई बीमारी का संकेत भी हो सकते हैं। लेकिन कैसे, चलिए जानते हैं। जब आप सोते हैं तो आपके गले की मांसपेशियां ढीली पड़ जाती हैं। इससे गला थोड़ा पतला हो जाता है। अब जब आप सांस लेते हैं तो हवा को अंदर जाने में दिक्कत होती है। हवा जबरदस्ती नीचे जाती है और गले के ढीले हिस्सों से टकराती है। यही टकराहट खर्राटों की आवाज बनती है। अगर ये आवाज रोज और ज्यादा तेज हो रही है तो ये ऑक्सीजन की कमी का इशारा भी हो सकता है। अपनी नींद को हल्के में मत लीजिए। सेहत के लिए जागना जरूरी है। और हाँ, ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमें सब्सक्राइब जरूर करें।